आप देख सकते हैं दो ट्रेनों में ज़बरदस्त रेस। अभी हम आपको दिखाते हैं इन दोनों ट्रेनों को। आप देखिएगा कितनी ज़बरदस्त रेस होगी। आगे से आपको दिखाते हैं, बहुत ज़बरदस्त रेस दोनों ट्रेनों में हुई और मेरी गाड़ी आगे निकल गई। आप लोग कमेंट में बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। देख सकते हैं कितनी स्पीड में भागती हुई हमारी गाड़ी और उसके पीछे से एक ओवरटेक करने के लिए गाड़ी आ रही है, लेकिन हमारी गाड़ी फुल स्पीड में 160 130 की स्पीड में भागती हुई। ये देख सकते हैं ICF कोच के साथ भी गाड़ी है। ये देख सकते हैं कितनी स्पीड में भाग रही है वाइब 7 के साथ। क्या नज़ारा है, ज़बरदस्त नज़ारा। आप देख सकते हैं ये क्रॉस कर रही है हमारी गाड़ी। ये देखिए कितना ज़बरदस्त नज़ारा। ये देखिए बहुत तेज़ी से गाड़ी क्रॉस करती हुई। अगर आपको वीडियो अच्छा